الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة ہر قسم دی حمد و ثنا کبریائی بڑائی یکتائی شہنشاہی اللہ رب رحمان دی مبارک ذات واسطے جس مالک نے اس پرفتن دور دے اندر فریضہ جمعہ ادا کرنے واسطے اپنے گھر دی حاضری نصیب فرمائی ہے دعا کرو اللہ کریم میری اور تساں سبنا دی حاضری اپنی بارگاہ اندر قبول فرما کے بخشش دا ذریعہ بنا دے درود و سلام امام کائنات امام الانبیاء امام اعظم مرشد اعظم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات دے اقدس و اطہر و اعلی و بالا تے محرم الحرام دا مہینہ شروع ہو چکے ہیں اللہ پاک نے 12 مہینے وچوں 4 مہینے حرمت والے بنائے نے ان حرمت والے مہینے دے اندروں محرم الحرام دا مہینہ بھی حرمت والا اے
इस्लामी साल दी इब्तदा भी मुहर्रमुल हराम तो शुरू हुंदी है। जिस तरह अंग्रेजी साल जनवरी तो शुरू हुंदा है, इस्लामी साल मुहर्रम तो शुरू हुंदा है। मुहर्रमुल हराम दी इज्जत एहतराम अल्लाह पाक ने अजल तो बनाया है। अल्लाह ने अपनी किताब के अंदर इन्हां महीनों की हुरमत शुरू तो ही बना दी है। और बिल इतफाक मुहर्रमुल हराम के महीने के अंदर वाके करबो बला का पेश आना और मेरे पैगंबर दे अहले बैत दे कुछ आदिम हस्तियां बिलखसूस सय्यदिना व मौलाना हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो उन्हां दी शहादत दे पाक इस मुनासबत दे नाल जरूरी है कि इस वक्त नबी पाक अली सलातु सलाम दे अहले बैत विच्चों हजरत दे हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो दा जिक्र मुबारक कीता जाए। मैं चुके गुज़श्ता जुमे दे अंदर भी ऐलान कीता है और इश्तिहारात दे जरिए भी तुसी सोशल मीडिया ते वेख्या कि साड़ा उनवान शान हसन हुसैन है। उस दी एक वजह है कि ज्यादातर जो अहादीस फजाइल हसनैन करीमैन ते ने ज्यादातर इकट्ठिया ने, यानी एक हदीस के अंदर आमिना दलाल ने हजरत हसन का जिक्र भी किया है और उस हदीस के अंदर हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु दा जिक्र मुबारक भी फरमाया है। ज्यादातर इन्हां दी फजीलत दी हदीसां दे अंदर मुश्तरका जिक्र आया है और इस मुनासबत दे नाल इन्हां दोनों भाइयों का पैगंबर रहमत अली सलातु सलाम दे शहजादियां दा नबी रहमत दे दिल दे चैन अखां दी ठंडक मेरे पैगंबर दे दुनिया दे फूल और खुशबू और मेरे पैगंबर दे बेटे आप दी पाक और मुबारक बेटी दी औलाद मुबारक। और भाइयों ये बात ज़हन नशीन कर लो, साढ़े बार एक बात मारूफ है, कहले हदीस अहले बैत नू नहीं मनते, हसनैन करीमैन नू नहीं मनते, फिर जरूरी है कि इस माशरे अंदर अपनी दावत नू, अपने मनहज नू, अपने अकीदे नू बड़े वाज़े अंदाज़ दे अंदर बयान करना चाहिए ताकि लोगों के शको शुभात मुक जान, खत्म हो जान। साडा अकीदा है और ये अकीदा अपने कोलों नहीं बनाया गया या साढ़े बजुर्गों ने नहीं बनाया,
ਓਈ ਸਾਡਾ ਦਾਵਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਸਲਕ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਸਾਡਾ ਮਨਹਜ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਹਦੀਸ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਮੁਕਾਮ ਜੋ ਅਜ਼ਮਤ ਜੋ ਸ਼ਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲੇ ਵਾਲੀ ਕਰਾਮ ਨੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਅਹਲੇ ਹਦੀਸ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਸ਼ਾਨੋ ਅਜ਼ਮਤ ਔਰ ਇਮਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਲਕ ਰਾਈ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸ਼ੱਕ ਅੰਦਰ ਮੁਬਤਲਾ ਹੋ ਜਾਏ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮੇਰੇ ਮਸਲਕ ਔਰ ਮੇਰੇ ਅਕੀਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਲਕ ਨਹੀਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਦੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵੱਲਜ਼ੀ ਨਫਸੀ ਬਿਯਦੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਰੱਬ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਬੁਗਦ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਦੇ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜੇ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਫਰਕ ਇਹਨਾਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕ ਮਨਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਂਝ ਅਸੀਂ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਅਸੀਂ ਸਾਹਬਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਉਂਝ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ। ਅਸੀਂ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਵੀ ਉਂਝ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਮਨਵਾਇਆ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਮਨਵਾਇਆ ਹੈ। ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਆਲੇ ਬੈਤ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਈਮਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਲਈ ਔਰ ਆਲੇ ਬੈਤ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਨ ਦੋ ਮੁਬਾਰਕ ਹਸਤੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁਮਾ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਬੇਟੀ ਸੈਯਦਾ ਤਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ ਜ਼ਾਕੀਆ ਮੁਜ਼ੱਕੀਆ ਅੰਮੀ ਦੀ ਫਾਤਿਮਤੁ ਜ਼ਹਰਾ ਸਲਾਮੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਚਾਰ ਬੇਟੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਬੋਲੋ ਕਿੰਨੀਆਂ? ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਕਿੰਨੀਆਂ? ਆਪ ਦੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਜਵਾਨ ਹੋਈਆਂ, ਬੇਟੇ ਰੱਬ ਨੇ ਤਿੰਨ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਬਚਪਨੇ 'ਚ ਹੀ ਵਫਾਤ ਪਾ ਗਏ। ਤੇ ਬੇਟੀਆਂ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਜਵਾਨ ਹੋਈਆਂ, ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਪਾਕ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ। ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲੇ ਵਲੀ ਕਰਾਮ ਨੇ ਆਪ ਦੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਵੀ ਦਿੱਤੀ, ਆਪ ਦੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਨਿਕਾਹ ਵੀ ਹੋਏ, ਘਰ ਬਾਰ ਵੀ ਬਣੇ। ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਦੀਨਾ ਤਯਬਾ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਹਿਜਰਤ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ 2 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਸੈਯਦਾ ਤਯਬਾ ਫਾਤਿਮਾ ਜਵਾਨ ਨੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਕੇ ਪਿਆਰੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਅਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ। 1 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹੈ, 3 ਹਿਜਰੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਅਲ ਮੁਬਾਰਕ ਔਰ 15 ਰਮਜ਼ਾਨ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਬਤਨ ਅਧਰ ਚੋਂ ਰੱਬ ਨੇ ਬੇਟਾ ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਬੇਟਾ ਬੇਟੀ ਦਾ ਬੇਟਾ। ਯਾਰੋ ਔਲਾਦ ਆਪਣੀ ਵੀ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਹੁੰਦੀ, ਜੇ ਔਲਾਦ ਬੇਟੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਚਾਅ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਔਲਾਦ ਦੇਵੇ ਤੇ ਦਾਦਾ ਬਣ ਕੇ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਹੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਜੇ। ਮਗਰ ਫਿਤਰਤ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ, ਦਸਤੂਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ
बंदे नू जिन्ना बेटियां दी औलाद दा चा हुंदा है ना बेटियां दी औलाद दा चा नहीं हुंदा। ते मैं दुआ करन लग्या कोई जबान खामोश ना रवे, अल्लाह जिन्हां दियां बेटियां व्याहियां ने उन्हां कोल औलाद नहीं, नेक औलाद अता कर दे। उच्ची आमीन कह दियो। मेरे महबूब पैगंबर नू बड़ा चाहे, आप दौड़े दौड़े आए सैयदा फातिमा दे घर दे अंदर, फरमाया अली जी बेटा ले आओ, अली जी बेटा ले आओ, ले आ ले बेटा। ते मेरे महबूब पैगंबर ने गोद विच चुक लिया, चोली विच चुक लिया। आप फरमाने ने अली प्यारे आ बेटे दा नाम की रखे आई। मुकाम सुन दे जाया जे, टाइम थोड़ा है, हदीस मेरे को ज्यादा ने, मेरे उनवान में दलायल ज्यादा ने, बस तवज्जो नाल एक गल सुने जे। मेरा इंशाल्लाह दावा है हर जुमले विचों तुहानू मुकामे हसन ते मुकामे हुसैन, शाने हुसैन ते शाने हसन नजर आएगा। तवज्जो मेरे वल्ले कर दिया जाना, मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद हजरत मुहम्मद, एक बारी फिर पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया अली जी नाम की रखे आजे, फरमाया अल्लाह दे पैगंबर अपने भाई दे नाम ते इंदा नाम जाफर रखे है। फरमाया अली जी तू इंदा नाम जाफर रखे है, ते मैनु हुक्म दिता गया है मैं तुहाडे बेटे दा नाम बदल के ते सोना नाम हसन रख दिया, हसन रख दिया। आमना दे लाल फरमान ले, रब ने मैनू हुक्म दिता है, इन्नी उम्र तो मैनू रब ने हुक्म दिता है कि मैं अली जी तुहाडे बेटे फातिमा दे दिल दे चैन, मैं अपने शहजादे दा नाम बदल करके रख दिया हसन। फिर रब ने दूजा बेटा दिता है शबान दे अंदर, पांच या पंद्रह शबान चार हिजरी दे अंदर। आमना दे लाल फिर तशरीफ ले आए ने, फरमाया ले आओ ना मेरे बेटे नू। आमना दे लाल ने अपनी बेटी दे बेटे नू चुकया, आका मुस्कुराई दे अज फिर मेरे पैगंबर फरमान ले अली पे आ रहा बेटे दा नाम की रखे है, सोने महबूबा अपने भाई दे नाम ते हमदा रख दिता है, ओदो जाफर ते अज हमदा रख दिता है। फरमाया मेरे रब ने मैनू हुक्म दिता है के नाम मैं चेंज करके तब्दील करके ते प्यारा हुसैन रख दिया, नामे हुसैन इंतखावे खुदावंदी है, क्योंकि मेरे पैगंबर नो रब दा ही हुक्म आ सकता है, और मेरे पैगंबर नो हुक्म केड़ा आ सकता है। अरे करबी शेख ने अशेख दक्तूर अब्दुल करीम फरमान ने, लोगो मैं सीरत दियां किताबा पढ़िया ने, हसन हुसैन इस तो पहले किसी का नाम ही कोई नहीं, रब ने नाम बचा के पैगंबर दे शहजादियां लई रखे है, पैगंबर पाक दी बेटी ते बेटियां लई रखे है, पैगंबर पाक दे नवासियां लई रखे है। फिर आमना दे लाल ने इन्हां शहजादियां दे कन दे अंदर, सच्चे कन दे अंदर अजान वी मेरे पैगंबर ने आप पढ़ी है। अज किसे दा बच्चा पैदा हुंदा है मौलाना नजीर साहब अजान पढ़ल, ओए किसे कन विच कारी ये कुरान कारी सदीकुल हसन रहमतुल्लाह अलैह ने अजान पढ़ी, किसे दे कन दे अंदर किसे खतीब ने, किसे आलम ने, किसे मुबल्लिग ने, किसे शेखुल हदीस ने, इन्हां शहजादियां दी मैं अज़मत तो कुर्बान जावां। ओए जिन्हां दे कन विच अज़ान पे पढ़दे ने ते आमना दे लाल पे पढ़दे ने, पहली आवाज मेरे पैगंबर दी और पहली आवाज ही तकबीर दी, पहली आवाज ही अल्लाहु अकबर दी अज़ान दी, और अज़ान भी मेरे पैगंबर दी ज़बान मुबारक विचों ज़बान अतहर दे जो। फिर आमना दे लाल ने गुड़ती भी आप दीती है, गुड़ती देना की आमना दे लाल खजूर नू लेके
अपने मुंह च पालने ले उन्हों जबालने ले उन्दे अंदर अपना लुआब मिक्स कर देने ते मिक्स करके वो बच्चे दे मुंह च पा देंदे ले इनू कुर्ती कहंदे ले सुन्नत मेरे पैगंबर दी इना शहजादिया नू कुर्ती भी मिली है ते लुआब मुस्तफा दी मिली है और इना शहजादिया दे आमना दे लाल ने अकीके भी कीते ने ते आप कीते ने इना बेटिया दे अकीके मेरे पैगंबर ने हक दे बन लैना प्यारा अली करे पर मेरे पैगंबर नू चाहने आमना दे लाल नू शौक ने बेटी दी औलाद दी मुहब्बत नी है के आमना दे लाल ने इना शहजादिया दे अकीके भी आप कीते ले और मेरे नबी फरमाया करते सन इन अपनी इते मेरे बेटे ने मेरे बेटे ने हजरत साद बिन अबी वकास उची कौर रज़ी अल्लाह तआला बेदार होके बैठिया करो ते अपने बेदारी दा सबूत भी दिया करो एक बारी उची कहो खा रज़ी अल्लाह तआला رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سعد بن ابی وقاص فرمان لے اللہ دے پاک پیغمبر لیٹے لے تے میں چلا گیا آمنا دے لال دے کولے تے میں کی ویکھیا جگاں دے پیر دے آمنا دے لال دے پیٹ مبارک دے اے دوویں شہزادے پہ کھیڑ دے لے اے بڑا لاڈ پیار پہ کر دے لے آل لے میں کیا سونے تسی انہاں نال محبت کر دے جے انہاں نال प्यार कर दे जे फरमाया हां साथ प्यार मैं इन्हां नाल प्यार क्यों ना करा इते मैं मुहम्मद दे बेटे ने ए आप फरमाने मेरे बेटे ने ए मेरी बेटी दे बेटे मेरे बेटे ने आमला दे लाल दे आदा तार इन्हां नू अपना बेटा क्या कर दे अपने नाम दे नाल पुकार बेटा कह के पुकार या कर दे और सुन लो ते आम दे नाल इन्हां दा आज़म इन्हां दा मुकाम है के जगां दे पीर इन्हां नू रात नू अपने मुबारक सीने ते लेटाया कर दे अलम नशरह लका सदरक ओए मुबारक सीना जिते रब दा कुरान आंदा है जिते रब दे अहकाम आंदे ने ओए जिते रब वल्लों हुक्म आंदे ने ए सीने ते मेरे पैगंबर लेटांदे ने आ सुन लो ते आम दे नाल हजरत उसामा बिन ज़ैद मेरे पैगंबर दा मुंह बोला बेटा حضرت زید بن حارثہ دا بیٹا حضرت اسامہ بن زید اسامہ ہوئے جنہوں میرے پیغمبر نے اعزازی طور تے آل بیت وچ شامل کیتا ہے جویں سیدنا ابو موسیٰ اشعری نو جگاں دے پیر نے اعزازی طور تے اپنے آل بیت وچ شامل کیتا ہے ਐਵੇਂ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਹਾਰਸਾ ਦੇ ਬੇਟੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਾਮਾ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਨੂੰ ਔਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਉਸਾਮਾ ਵੀ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਾ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਨੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਇੰਜ ਚੌਕੜੀ ਮਾਰ ਕੇ ਆਗਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਔਰ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਾਮਾ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਤੇ ਆਪ ਫਰਮਾਨ ਲੈ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਨਾ ਦੋਵਾਂ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਨਾ ਦੋਵਾਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਆ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ ਔਰ ਉਸਾਮਾ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਉਸਾਮਾ ਨੂੰ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਕੋਕਮ ਪੈ ਗਿਆ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਕੁੰਡਾ ਖੜਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਆਮਲਾ ਦੇ ਲਾਲ ਬਾਹਰ ਨੇ ਸਰਦੀ ਦਾ ਮੌਸਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਕੰਬਲ ਲਿਆ ਭਾਰੀ ਚਾਦਰ ਲਈਏ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਾਮਾ ਫਰਮਾਨ ਲੈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾ ਤੇ ਆਮਲਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾਕ ਨੇ ਆਕਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਬੁਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਸਨ ਉਹ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਆਮਲਾ ਦੇ ਲਾਲ
ਨਾਲ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਕੰਧਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹਰਕਤ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹਿੱਲਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹਰਕਤ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਅਗਲੇ ਮੈਂ ਟੁਰ ਪਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਉਸਾਮਾ ਅਮਲਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲੈ, ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲੈ ਕੇ ਸੁਣਿਆ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹਰਕਤ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮਹਬੂਬਾ ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੋਰ ਕਰ ਲਾ। ਉਸਾਮਾ ਪੁੱਤਰ ਕਰ ਸਵਾਲ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹੈ? ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣਿਆ ਮਹਬੂਬਾ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਧਿਆਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਧਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਹਰਕਤ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਸਾਮਾ ਚਾਦਰ ਹਟਾ ਕੇ ਵੇਖੇ ਇੰਜ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਨੇ ਚਾਦਰ ਹਟਾਈ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਸੁੱਤੇ ਪੈ ਨੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਸੁੱਤੇ ਪੈ। ਆਏ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਤੇ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਆਪਣੇ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਲੇਟੇ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਉਸਾਮਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਲੇਟੇ ਸਨ, ਮੇਰੇ ਉੱਪਰ ਲੇਟੇ ਸਨ, ਤੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਆਉਣਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਵਿੱਚ ਖਲਲ ਨਹੀਂ ਪਾ ਉੱਠ ਕੇ ਆ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਉਸਾਮਾ ਆ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈ। ਅਮਲਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਐ ਅੱਲਾਹ ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਇੰਨੀ ਉਹਿਬੁਮਾ ਫਾਇਬੁਮਾ ਆਹਿਬਾ ਮੈਂ ਉਹਿਬੁਮਾ ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ। ਆਹਿਬਾ ਮੈਂ ਉਹਿਬੁਮਾ ਦੁਆ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਮੁਕਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਮੁਕਾਮੇ ਹਸਨ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਜੇ। ਆਮਲਾ ਦੇ ਲਾਲ ਪਰਮਾਨੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਪਿਆਰ ਕਰ। ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਉਮਤੀ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਉਮਦੀ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰ। ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ, ਹਸਨ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ, ਇੱਕ ਰਵੈਤ ਅੰਦਰਾ ਲੈ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਤੈਨ ਜੀਏ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ। ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਇਸੇ ਲਈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਲੋਕੋ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਲਕ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਇਆ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਜਾਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਵਾਇਆ। ਉਹ ਕਿਉਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਜਿੰਦਾ ਕੀਤਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਫਿਰ ਬੋਲੋ ਕੌਣ ਹੈ? ਇਹ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸ਼ਕਲਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ। ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਕਹਿ ਦਿਆ, ਓਏ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਸ਼ਕਲਾਂ ਦੁਨੀਆ ਰੰਗ ਰੰਗ ਦੀ ਸਾਰੀ ਮਖਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਦੀ, ਉਹ ਕੱਲਾ ਜੇ ਰਾਖਾ ਇਸ, ਉਹ ਕੱਲਾ ਜੇ ਰਾਖਾ ਇਸ ਸਾਰੇ ਜਗ ਦਾ
ए सारा ही कमाल मेरे कल्ले रब दा। ए सारा कमाल किंदा है? फरमाया जिन्हें पैदा कीता उस अल्लाह नाल मुहब्बत करो क्योंकि तुहाडा खालक है। फिर फरमाया मेरे नाल मुहब्बत करो क्योंकि अल्लाह पाक ने मैनू तुहाडे वल्ले अपना पैगंबर बना के भेजिया है। मैं रब दा रसूल बन के आया, रब दा दीन लेके आया। फिर फरमाया मेरे सहाबा नाल मुहब्बत करो मेरी वजह तो, क्योंकि उन्होंने दीन दी वजह तो मेरी नुसरत की थी है। फिर आपने फरमाया मेरे आले बैत नाल मुहब्बत करया दे मेरी मुहब्बत दी वजह तो, क्योंकि मेरे आले बैत ने मेरिया बीवियां नाल मुहब्बत करनी है, क्यों मेरिया बीवियां ने मेरी औलाद नाल मुहब्बत करनी है, क्यों मैं मुहम्मद दी औलाद, मेरी मुहब्बत दी वजह तो मेरे आले बैत नाल प्यार करना है, मेरे आले बैत नाल मुहब्बत करनी आले। और केड़े ने पैगंबर दे आले बैत, ओए कौन सने करीम आले, ओ कौन पैगंबर दे शहजादे। कुरान कहिंदा है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्ज़ा अहलल बैति वयुतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाह फरमाने ने मैं इरादा कर लिया अपने पैगंबर दे आले बैत नू पाक करन दा, मैं इरादा। फिर रब ने अपने पैगंबर दे घर नू पाक कर दिता है, मेरे पैगंबर दियां बीवियां भी पाक, मेरे पैगंबर दियां बेटियां भी पाक, मेरे पैगंबर दे बेटे भी पाक, मेरे पैगंबर दियां बेटियां दी औलाद भी पाक, मेरे पैगंबर दियां नवासियां भी पाक, मेरे पैगंबर दे नवासे भी पाक, मेरे पैगंबर दा कौम कबीला भी पाक। जिन्ना जिन्ना दियां निस्बतां आमना दे लाल नाल हो गईयां रब ने पाक कर दिते, रब ने अजमतां वाले बना दिते, रब ने शाना वाले बना दिते। ओए लोगो कौन है हजरत हुसैन, कौन है हजरत हसन रजी अल्लाह तआला नु, आ सुन लो ध्यान नाल। हजरत उज़ैफा दी मां एक दिन कहिंदी है वे उज़ैफा तेनु आमना दे लाल दे कोल गैनो, किन्ने दिन गुजर गए ने, किन्ना टाइम गुजर गया। उज़ैफा ले अम्मी जी मैं जाना ते नमाज पढ़ के ना जल्दी नाल आ जाना। आमना दे लाल दी मजलत दे अंदर बैठे आओ, मैनू बड़े दिन गुजर गए ने, आका पाक दे नाल गलबात कीतियां बड़े दिन गुजर गए ने। मां नाराज लग, ओयो मावा भी कीमती सन जेड़े अपने शहजादियां नू मेरे नबी वल्ले टोरदे सन, ओ मावा भी मुबारक सन यारो, कैसियां मावा सन। एक मां गुजरी है जिना नाम सैयद उम्मे सुलैम है, मेरी मां बहनों बेटियो गल सुने अज किसे मजलस दे अंदर मां उम्मे सुलैम ते भी जुमा होएगा, गलबात होएगी। ए सैयद उम्मे सुलैम रजी अल्लाह ताला मेरे पैगंबर मदीना पाक अंदर आए ने, मदीने दे लोगां ने आप नू तोहफे तह पेश कीते ने, किसे ने जुबा ले आके मेरे पैगंबर नू दिता, किसे ने बर्तन ले आके मेरे पैगंबर नू तोहफा दिता, किसे ने मकान मेरे पैगंबर नू तोहफा दिता, किसे ने सवारी मेरे पैगंबर नू तोहफा दी है। मेरे पैगंबर नू तोहफे तैफ दे के आप दे नाल मुहब्बत दा इजहार कीता है, आप दे नाल उल्फत दा इजहार कीता है। जदों मां उम्मे सुलैम दियां वारियां आईयां अपने पंज सत साल दे बेटे अनस बिन मालक दी अम्मा जान दी गल जे, अनस बिन मालक दी बां पकड़ी है मेरे नबी को लेके आ गईयां ने, सोनिया पैगंबर आज मैं भी तोहफा लेके आई हाँ। ते मेरे पैगंबर हजरत उम्मे सुलैम नू आमना दे लाल अम्मी जी भी क्या करते सन, ए सैयदा उम्मे सुलैम अर्ज कर दियां ने महबूबा आज मैं तोहफा लेके आई हाँ। आप फरमान ले नीमा उम्मे सुलैम तू
तू तोहफा की लेके आई है। इंज बां पकड़ के अपने बेटे दी, मेरे पैगंबर नू बेटा पकड़ा के फरमाया, सोने मैं बेटे दा तोहफा लेके आई है, मैं बेटा लेके आई अब। आका फरमाने माँ उम्मे सुलैम मैं तेरे बेटे नू की करना है, फरमाया मेरा तोहफा है। आका दी अनस मेरा छोटा बेटा है, तुहाडियां बेटियां जवान ने कलियां बाहर जानते साड़ी गैरत गुवारा नहीं करती, अज तो बाद अनस तोहफा मेरा है, यानी तुहाडे घर रहेगा और तुहाडी खिदमत करेगा। जा बुखारी पढ़। फिर अनस बिन मालिक ने मेरे मुहम्मद करीम दी 10 साल नौकरी की है। मुहब्बतां सन उन्हां औरतां दियां अपनियां औलादां नूं अज भी मेरी माओ बहनो बेटियो उलमा वल्ले ते अल्लाह वाले वल्ले टोरिया करो। जदों तुहाडियां औलादां नेकां कोल बहण गईयां, अल्लाह नेकां दी बरकत दे नाल तुहाडियां औलादां नूं भी नेक बना देगा। औलादां नूं नेकां दे लड़ ला दिओ, आलिमां दे अल्लाह वाले दे नौकर ते खाल। उदैवा बेटा दौड़ के जा, चल नस जा, आ जा अमना दे लाल नाल मुलाकात करके आनी, जगां दे पीर नूं मिल के आना ही। हजरत उज़ैफा ने मगरब की नमाज पढ़ी, मेरे पैगंबर मगरब पढ़ा के उथे ही बैठे ने। आमना दे लाल इशा दिकर मुसल्ले ते ही बैठे रह, इशा पढ़ाईए आमना दे लाल करे जान लगे। हजरत उज़ैफा भी उठे ने ते पीछे पीछे आमना दे लाल दे कदमा ते कदम रखते जा रहे ने। बोले ने ते मेरे पैगंबर दे कन्ना च आवाज पई है, आपने पिछा मुड़ के वेख्या, फरमाया उज़ैफा जी अल्लाह दे पैगंबर उज़ैफा वा। आप गल सुनी, आप फरमान रहे उज़ैफा अल्लाह तेरे ते भी रहम करे, अल्लाह तेरी मां ते भी रहम करे, उज़ैफा अल्लाह तेनू भी मुआफ करे, उज़ैफा अल्लाह तेरी मां नू भी मुआफ करे, उज़ैफा पुत्र किवें आ। उज़ैफा ने सारी गल सुनाई है, मेरे पैगंबर ने दुआवां दित्तियां। हजरत उज़ैफा जान लगे ने, फरमाया उज़ैफा ठहर जा, आ एक फरिश्ता आ रहा है। ते फरिश्ता वो आ रहा है जड़ा अज तिकर जमीन ते नहीं आया, ये वो फरिश्ता है जड़ा किन्नी देर तो किन्ने अरसे तो अल्लाह पाक अगे अपीलां पिया करदा है। अरशा वाले आ, मैं मदीने जाके तेरे महबूब का दीदार करना चाला, आमना दे लाल दिया ज़ियारत करना चा। वाह सोने आ, तेरे मुकाम तो सदके ते कुर्बान जावा, तेरिया ज़ियारत नू आसमान दे मलाइका भी तरस दे ले, तेरे दीदार नू आसमान दे फरिश्ते भी तरस दे ले। ए फरिश्ता कहने अल्लाह मैं जमीन ते जाके आमना दे लाल दा दीदार करना चाला, आ फरमाने अज रब ने नू इजाजत दित्तियां ले, जा मेरे पैगंबर नाल मुलाकात करे आ, जा मेरे सोने दा दीदार करे आ। ते नाले रब ने इनू एक हुक्म भी दे के भेजे आ, जा मेरे नबी नू सलाम करके ना आ, मेरे सोने नू एक खुशखबरी भी सुना दई। ते फरिश्ता आके उज़ैफा खुशखबरी सुना रहे है, फरिश्ता कह रहे है अल्लाह पाक ले अल्लाह फातिमा ता निसा अहलिल जन्ना। ए फरिश्ता आके कह रहे है सोने आ, मेरे रब ने फरमाया मेरे महबूब पैगंबर नू दस दियो कि अल्लाह पाक ने तुहाडी बेटी फातिमा नू जन्नत दिया औरतां दा सरदार बना दिता है। उच्ची का सुभान अल्लाह, है तुसी टिले ना बोले करो शाने आले बैत, तां ही तां दूजे शक करदे ने। फरमाया फरिश्ता कह रहे है उज़ैफा अल्लाह पाक ने मेरी बेटी फातिमा नू जन्नत दियां औरतां दा सरदार बना दिता है। ते दराल हसन वलो सईनो सईदा शबाब आलिल जन्ना। ते मेरे शहजादे बारे फरिश्ता रब दा पैगाम लेके आया के रब ने हसन प्यारे नू ही, रब ने मेरे प्यारे हुसैन नू भी जन्नत दे नौजवानां दा सरदार बना दिता।
कीता लोगां नूं दस दे अल्लाह ने मेरे बेटियां नूं जन्नत दियां सरदारियां दे दित्तियां ने मेरे बेटे नूं अल्लाह पाक ने जन्नत दे नौजवानां दा सरदार बना दिता है। ओए कौन हजरत हसन है, ओए कौन हजरत हुसैन है, ये मेरे पैगंबर दे नवासे ते शहजादे। अज लोग पुछते ने अहले हदीस नबी पाक दे शहजादे अल्लाह मुकाम बयान नहीं करते। मैं कहना ते सही ना, तू मेरे उलामा दे बयान सुनते सही ना। मेरे उलामा ने ते किताबां लिखिया ने किताबा हजरत जी फजैले हसन हुसैन ते। फिर मेरे खतीब का नाम लै, मैं तेन उस खतीब का उनवान कढ़ के विखावा। शान हसन शान हुसैन मेरे असलाफ ने किताबा लिखिया ले शान हसन हुसैन ते। यार मेरे प्यार दा ते आलम है वे, मेरे के अकाबरीन का नाम भी हसन हुसैन दे नाम ते। फाते मरजैयत मरजैया पहला मुनाजरा कनवाली शख्सियत मौलाना मुहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह। नाम मुहम्मद हुसैन निस्बत हुसैन की वजह तो मेरे शेखुल कुरान का नाम तो नहीं सुनिया। मौलाना मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी रहमतुल्लाह है। और कई मुहद्दिसीन कई अकाबरीन का नाम हसन हुसैन और हसन हुसैन कौन ने, हुसैन पाक कौन ने। आ मेरे को सुन मैं दसा हुसैन कौन ने। रसूल नाना बाबा अली भी पुछने हुसैन की है। उची कहना पैना कौ सुभान अल्लाह। मस्जिद गूंज जाए प्यारे हुसैन ने मनन वाले दी मोहब्बत के नाल। रसूल नाना रसूल हुसैन दा तारव रसूल नाना बाबा अली अजे भी पुछने हुसैन की है। माँ हुसैन दी माँ हुसैन दी सोने दीती अजे भी पुछने हुसैन की है। रसूल नाना बाबा अली अजे भी पुछने हुसैन की हुसैन गोदे नबी च पलिया हुसैन राहे नबी ते चलिया। हुसैन गोदे नबी च पलिया हुसैन राहे नबी ते चलिया। ओ सोने घर दा ओ उच्चे घर दा ओ आला घर दा मेरे नबी दे घर दा। ओ सोना जीए अजे भी पुछने हुसैन की है। मेरे नबी दा शहजादा हुसैन मेरे नबी दा प्यारा हो। ओए कौन हुसैन कौन हुसैन मेरे पैगंबर जिन्हां नाल प्यार कर इंज करके पिया। सहाबी नूं कहा ले आ सवारी जी अल्लाह ते पैगंबर मैं हाजिर हाँ। आमना ते लाल ने अपने आप सवार होके अगे मेरे पैगंबर ने हजरत हसन नूं बैठा पिछे हजरत हुसैन नूं बैठा के मदीने ते बाजारां दे अंदर मेरे पैगंबर झूठे देंदे फिरदे ने। तेन रब कार दी है ना अपने नवासियां नूं अपने दोते पोतियां नूं झूठे देना
अपनी मोटरसाइकिल ते सैर करवाना। सहाबी कहना मैं अगे अगे मुहार पकड़ के चल रहा, मेरे पैगंबर शहजादे नूं बैठा के मदीने ते पजारां च टुरते पैले। नहीं नहीं सोने मुकाम नहीं है, आ एक कदम और अगे बढ़। हजरत उमर फरमान ने मैं की वेखना बाजार दे अंदर आमना ते लाल आ रहे ने, मेरे पैगंबर दे एक कंधे ते हसन सवार है, एक कंधे ते हजरत हुसैन सवार है। हजरत उमर दी जबान च जुमले निकले, सुभान अल्लाह सवारी किन्नी प्यारी है, माशाल्लाह सवारी किन्नी प्यारी है। कुर्बान जावत मेरे आका मुस्कुरा के फरमान, इधर वेखी मेरे आका मुस्कुरा के फरमान ले, उमर प्यारे आ जे सवारी प्यारी है उत्ते नजरा मार, सवार किन्ने प्यारे ने उत्ते नजरा मार, मेरे गलियां ते सवार किन्ने प्यारे ले। ओए कौन प्यारा हुसैन, कौन प्यारा हसन। एक दिन जगां दे पीरन करके बाजार विच निकले ले, एक दावत ते जा रहे ले ते मेरे पैगंबर दे हजरत हसनैन करीम ना बच्चियां नाल खेडते पैले, मदीने दे बाजारां विच खेडते पैले। आमना दे लाल ने वेखे इन्हां शहजादियां ने, नाना जी नू वेखे, मेरे पैगंबर नू वेखे, आका इन्हां वल्ले दौड़े। ते पता है ना बच्चियां दा मिजाज इह के बच्चे फिर लाड करदे ने, भजदे ने, कदी इधर छाल मार कदी इधर छाल मार। कुर्बान जावा ओए जंती जलाते अपने नाने नू वेख के, कदी इधर कदी इधर। ते मेरे आका भी ना इधरों पकड़दे ने, कदे इधरों पकड़दे ने। जे फिर मेरे नबी ने पकड़ लिया दोवां नू, इंज मेरे नबी ने इधर वेख्या जे मेरे वल्ले, इंज मेरे नबी ने दोवें हथ रख लै ले अपने शहजादे दे, और हाथ रख के मेरे नबी ने होंठा नू चुमना शुरू कर दिता है, इन्हां शहजादियां दे होंठा नू बोसा देना शुरू कर दिता है। फिर मेरे पैगंबर फरमान, मेरे पैगंबर फरमान ने हुसैन मिन्नी वाला मिन हुसैन, हुसैन मिन्नी वाला मिन हुसैन। आप फरमान ने हुसैन मेरे चो ते मैं मोहम्मद हुसैन विचो, हुसैन मेरा ते मैं मोहम्मद हुसैन दा। ओए चैन देंदा मैनू बुजुर्ग कहंदे सन, शेर जरूर पढ़िया जे, ओए चैन देंदा आले स्पीकर साथ नहीं देंदा, दुआ करो ये भी कम बन जाए। गौर करना मेरे वल्ले, हुसैन चैन देंदे करार देंदे, ना हुसैन दासी ना ठार देंदे। उची को यार चैन देंदे करार देंदे, ना हुसैन दासीना ना हुसैन दासीना ठार देंदे। ऐं कु मोटिया ते चाके सोना सौ रब दी बहु बोस देंदे, जा जबां चुसा के उतार देंदे, ना हुसैन दासीना ना हुसैन दासीना ठार देंदे। मेरे पैगंबर नू इन्हां शहजादियां नाल इन्ना प्यार, फरमाया हुसैन मेरे चों मैं हुसैन चों। ते फिर मेरे नबी फरमांदे ने जिहड़ा हुसैन नाल प्यार करदे मेरा अल्लाह भी उहदे नाल प्यार करदे। फिर मेरे नबी ने तीजी बात इरशाद फरमाई, आप फरमांदे ने सिब तुम मिन अलसबा, आप फरमान ने हुसैन मेरी मेरे बेटे चो मेरा बेटा है, मेरी औलाद चो मेरा है, मेरी औलाद है।
ओए काने हुसैन मेरे पैगंबर फरमा दे जिन्ने जंती नो जवान वेखना है जिन्ने जंती शहजादा वेखना है ओ मेरे हुसैन नु वेख लवे ओ मेरे हुसैन नु तक लवे ओए काने प्यारा हुसैन मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद हजरत मोहम्मद एक बारी गूंज पा दो यार सल्लल्लाह पता लग जाए आले बैत नू मनन वाले बैठे ने अल्लाह तुहाडी सारयां दी हाजरी कबूल फरमा अल्लाह आले बैत दी सच्ची मुहब्बत अता कर दे अल्लाह जिहड़ी हकीकी मुहब्बत है वह अता कर दे ओए आले बैत नू मनन वाला रहमती है सोने आले हदीस कोलो आले बैत दा मुनकर अल्लाह दी जमीन ते बहुत बड़ा लानती जे कौन है हजरत हुसैन हजरत हसन हसनैन करीमैन सिबतैन हसनान मेरे पैगंबर दे शहजादे ए ओ ने मेरे पाक पैगंबर फरमान ने ए मेरे शहजादे ए मेरे फुल ने मैं मोहम्मद इन्हां नू चुमना मिया मैं इन्हां नू सुंघना मिया मैं नू चुमना भी हाँ मैं नू सुंघना भी हाँ इत मेरे जंत इत मेरे दुनिया के फूल ने ए मेरी दुनिया ते खुशबू है कौन शहजादे आमना दे लाल जुमा पढ़ा रहे ने अम्मा जी फातमा ने शहजादे नू तैयार करके सुरख रंग दियाँ लम्मिया कमीजा पहना के नाने जान वाले टोर दिता है कि जल्दी जाओ पेटे हो तुहाडे अब्बा जी जुमा पढ़ा रहे ले तुहाडे नाना जान जुमा पढ़ा रहे ले सुभान अल्लाह नाना ओए ओए जिनले तेरा पति वही आंदी है सुभान अल्लाह अज आलम दे बच्चे नाल प्यार करना है ए बच्चे किसे खतीब दे आने तू उन्हां नू चुकना भी है उन्हां नू बोसे भी दे तोहफे तै भी देना उलामा दियां औलादां दे इहतराम करना मैं कुर्बान जावां ए शहजादे मेरे मुहम्मद दी औलाद ए मेरे पैगंबर दी औलाद आका दे शहजादे एंड मस्जिद विच दाखल होए ने बच्चियां दी आदत ते नाने नानी दादे दादी नू वेख के दौड़ लगा दे ए शहजादे दौड़े ले इन्हां दे पैरां विच कमीज अड़ीए जमीन ते डिग पैले आमना ते लाल ने मिंबर दी परवाह नहीं की गल सुन लो मेरे नबी ने खुतबे दी परवाह नहीं की मेरे नबी ने जुमे दी परवाह नहीं की मिंबर तो नीचे उतरे ने इन्हां शहजादियां दा डिगना मेरे पैगंबर नूं बर्दाश्त नहीं होया चुक के लिया के ते मिंबर ते बैठा दीता मेरे पैगंबर लाल फरम सादा कल्ला इन्नमा मुआलुकुम औलादुकुम बेतला ओए जड़े डिग पैण ओना ली मेरे नबी मिंबर तो उतर के चले जान जदों ना शहजादियां दियां गर्दन ते तलवारां चलियां आउणगियां मेरे आका नू किन्नी तकलीफ पहुंची होएगी मेरे आका नू इन्हां शहजादियां नू दुख देना किन्ना अजियत देंदा होएगा कि मेरे पाक पैगंबर एक दिन अम्मा जी फातिमा दे घर गए ने आमना दे लाल दी बेटी रोटियां पका रही है चुल्ले ते हजरत शेरे खुदा भी बैठे ने हसनैन करीमैन भी बैठे ने मेरे पैगंबर दरवाजे दाखल होए ने आप फरमा अंज वेख के ना चारा नू ते मेरे पैगंबर फरमा ने अल्लाह ऐना ते मैं भी राजी हाँ अल्लाह तू भी अल्लाह ते राजी हो जा अरशा वाले आ जड़ा इन्हां नू दुख देंदा है ओ ते मैं जिवें मैं मुहम्मद नू दुख देंदा ओ ते जिए जिवें मैनू तकलीफ देंदा ओए शहजादे किन्ने पे मेरे पाक नबी नमाज पढ़ा रहे ने गल सुन लो सुनियो टाइम मुक गया गल्लां नहीं मुकियां ओ ना मुकद्दस दियां दी शान
अजमत नहीं मुकी। एक दो गल्लां एक दो मिनटां सुन लो, मेरे पाक पैगंबर नमाज पढ़ा रहे ले, इशा दी गल नमाज दा वेला या मगरब दी नमाज दा वेला, आमना ते लाल रकू वे जांदे ने, ए मेरे पैगंबर दे कंधियां दे उत्ते चढ़ जांदे ने। आका रकू तो उठन लगे आ, बड़े प्यार नाल पकड़ के इन थले उतार दे ने, आका सजदे जांदे ने, ए बच्चे शहजादे, ए मेरे नबी ते जन्नती फूल, मेरे पैगंबर ते फुल ते खुशबुआ, मेरे नबी ते दिल ते टुकड़े ते अखां ला चैन, आमना दे लाल अली सलातो सलाम सजदे चो जदों सिर चुकदे ने, आराम नाल पकड़ के थले कर देंदे ने, सलाम फेरे मेरे नबी ने दोवां शहजादियां नूं झोली विच बिठा लिया। हजरत अबू हुरैरा के आए ने, अर्ज कीती सुनिया अगर इजाजत दो इन्हां शहजादियां नूं करे छड़िया वा, तुहानूं तकलीफ दे रहे ने, तुहानूं नमाज विच परेशानी भी बनदी है। आप फरमांदे ना ना मेरे यारो, इन्हां शहजादियां नूं कुछ ना कहा जे, मेरी वजह तो इन्हां नाल तुसीं भी मुहब्बत करिया करो। अल्लाह की कसम है सहाबा प्यार करते सन, इस हदीस दा को रंग उल्टा ना ले दे, को रंग बदल ना दे। ओ यार होया की है, इधर आसमान तो एक बदल दा टुकड़ा चमके है, आसमान तो रोशनी हुई है, ओ रोशनी मस्जिद नबवी तो लेके अम्मा जी फातिमा के दरवाजे तक रोशनी, इधर भी अनेरा है ते इधर भी अनेरा है, बाजार सारे अनेरा है, अम्मा जी फातिमा के दरवाजे तक अरशा वाले रब ने रोशनियां कर दीतियां, ले रब ने लाइटा बाल दितियां ने। मेरे पैगंबर फरमाते ने उठो मेरे शहजादे, जाओ अपनी अम्मी जी को चले जाओ, अपने अम्मा जी दे करे चले जाओ। ये शहजादे उठ करके गए ने, सियाबी कहिंदा दरवाजे तिकर रोशनी कायम रही है, ये शहजादे घर दाखिल हो गए ने ते रोशनी खत्म हो गई है। अरशा वाला रब भी इन्हां नाल प्यार करता है। मेरे नबी दे सहाबा भी बड़िया मुहब्बत करते सन, सहाबी वेख के हजरत हुसैन वाला मरहबम बिल हबीब इब्ने लबीब, ओ मेरे प्यारे दा बेटा प्यारा हुसैन आ गया, अब्दुल्ला बिन उमर अमर बिन आस जैसे जलील उल कदर सहाबा हजरत हुसैन नु वेख के फरमाया करते सन, अल्लाह की जमीन ते इस वेले जिन्ने बंदे ने ना आसमान वाले नूं जमीन ते अगर कोई सब तो प्यारा है ते ओ मेरे नबी दा नवासा हजरत हुसैन जे। ओ कौन है हजरत दे, बोलो बोलो कौन है हजरत दे, हुसैन। और आखिरी दलील सुनो, अल्लाह दी कसमे सा आले बैत दी हजरत हुसैन दी आड़ लैके सब तो ज्यादा मजाक उड़ाया जांदा ते सैयदना अबी हुरैरा दा हजरत अबू हुरैरा दा प्यार की है। हजरत हसन आए, फरमाया बेटा हसन मेरी एक छोटी जी अर्ज है, जी चाचू जी हुक्म करो की अर्ज है। फरमाया हसन बेटा मैं तेनू उथे बोसा देना चाहना, जिथे बोसा देंदिया मैं आमना दे लाल नूं वेखिया, जिथे आमना दे लाल नूं मैं चुमदिया वेखिया, मैं उथे तेनू बोसा देना चाहना चाचू जी तुसी किते वेखिया। फरमाया मैं अखां नाल वेखिया सन प्यारे, आमना दे लाल ने तेरे पेट ते बोसा दिता, तेरी नाफ ते बोसा दिता, तेरी नाफ तू चुमिया मेरे नबी ने। अगर बेटा इजाजत देवे ते मैं अपने आका दी मुहब्बत पता इजहार करा। हजरत हसन ने कपड़ा चुक दिता, हजरत अबू हुरैरा बोसे दे रहे ले, सदीक अकबर फरमा रहे ले, ओए लोगो अल्लाह पाक दी मुहब्बत नू आले बैत दी मुहब्बत नाल हासिल करो, नबी दी मुहब्बत आले बैत दी मुहब्बत नाल हासिल करो। हजरत उमर लिबास आए बच्चियां दे, सारे बच्चियां नू पहनाए हसनैन करीमैन नू लिबास ना दिते, किसी ने क्या उमर
ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕੱਪੜੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਿਆਨੇ ਸ਼ਾਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲਿਬਾਸ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਮਰ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬੰਦਾ ਯਮਨ ਭੇਜਿਆ, ਯਮਨ ਦੇ ਜੁੱਬੇ ਮਾਰੂਫ ਨੇ, ਕੱਪੜੇ ਮਾਰੂਫ ਨੇ, ਉਹ ਕੱਪੜੇ ਮਹਿੰਗੇ ਤਰੀਨ ਨੇ। ਉਮਰ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਲਿਬਾਸ ਯਮਨ ਵਿੱਚੋਂ ਮੰਗਾਏ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਲਿਬਾਸ ਆਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਪਹਿਨਾਏ, ਸਹਾਬਾ ਵਾਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ, ਅਹਲੇ ਹਦੀਸ ਦਾ ਬੱਚਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਇਮਾਨ ਹੈ ਮੌਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਇਮਾਨ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਉਹ ਬੇਈਮਾਨ ਤੇ ਮਰਤਦ ਤੇ ਗੁਮਰਾਹ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਅਹਲੇ ਹਦੀਸ ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਕਹਿਲਾ ਕੇ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰੇ ਜਾਂ ਮਾਮੂਲੀ ਵੀ ਸ਼ੱਕੋ ਸ਼ੁਬਹਾਤ ਅੰਦਰ ਮੁਬਤਲਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਸਿਰਫ ਫਰਕ ਇਹਨਾਂ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿੰਦਾ ਜੋ ਮੁਕਾਮ ਆਮਨਾ ਤੇ ਲਾਲ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਇਮਾਨ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਏ। ਜੋ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ, ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਅਮਲ